भारत के सभी किलों में सबसे बड़ा किला माना जाता है चित्तौड़गढ़ का किला। इस किले का निर्माण मौर्य राजवंश के सम्राट चित्रांगद मौर्य ने 7वीं शताब्दी में करवाया था। और आपको जानकर आश्चर्य होगा कि इस किले में 84 तालाब थे, जो अब सिर्फ 22 बचे हैं। राजपूतों के साहस और बलिदान की धरोहर माने जाने वाला ये एकमात्र ऐसा किला है जिसके 7 दरवाजे हैं, जो कि 500 मीटर ऊंची पहाड़ी पर करीब 700 एकड़ में फैला हुआ है। गाइज, अब हम आ चुके हैं चित्तौड़गढ़ रेलवे स्टेशन पर। अब मैं आपको थोड़ा बहुत यहाँ का भी व्यू बता देता हूँ। आई लव यू चित्तौड़गढ़। ये अपना देश का तिरंगा और ये भाप इंजन की ट्रेन है। एक जगह और तो मेरा वही सामने खड़ा होगा। पश्चिम रेलवे में आता है ये, उत्तर पश्चिम नहीं, पश्चिम रेलवे में आता है बस ये। वीर शिरोमणि मानव प्रताप की ये बहुत प्रतिमा है। और ये रेलवे स्टेशन है। तो गाइज, जो चित्तौड़गढ़ रेलवे स्टेशन पर है ना, जो पेंटिंग बनी हुई है, मैं उस पेंटिंग को आपको बताता हूँ। राजा महाराजाओं की समय की पेंटिंग है, बनाई गई है। चलो दिखाता हूँ आपको, है ना। चलो
सो गाइस ये आ चुकी है हमारी ट्रेन। इस ट्रेन से जाएंगे हम चित्तौड़ से जयपुर। ये आ चुकी है हमारी ट्रेन योग नगरी ऋषिकेश एक्सप्रेस से ही जाएंगे। Train number 09609 from Potent